हाय बच्चों, आशा करती हूँ आप सब अच्छे हों। मैं आपकी प्यारी रिया। आज हम सब हमारे आसपास की सभी पशु के बारे में चर्चा करेंगे। और बच्चों, आप सभी को मेरे साथ साथ बोलना है, तो रेडी हो जाओ जल्दी से। बच्चों मेरे साथ बोलो, DOG डॉग। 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 हमारा अगला पशु है कैट। तो बच्चों इसे हम कैट कहते हैं। बच्चों मेरी साथ साथ बोलो, CAT कैट। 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 बच्चों हमारा अगला पशु है HEN hen। बच्चों मेरी साथ साथ बोलो, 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 HEN hen। बच्चों हमारा अगला पशु है GOAT गोट। बच्चों मेरी साथ साथ बोलो, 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 GOAT गोट। बच्चों हमारा अगला पशु है COW काऊ। बच्चों मेरी साथ साथ बोलो, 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 COW काऊ।